एवं आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी रथयात्रा जाए प्रबल वर्षा तेज क्यों जिला को सतर्क सूचना जारी कर संपूर्ण अपडेट जाना किंतु ता पूर्व वीडियो को लाइक कर चैनल नुआ आसते चैनल को सब्सक्राइब कर पाखरे बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखु जहाँद्वारा जब भी जेकोसी लाटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज आपण चैनल माध्यम सर्वप्रथम देखिपारे। रथयात्रा जाए राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेब बोली आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कहुई। दक्षिण उत्तर प्रदेश मध्यभाग घूर्णिबल उपर दे एक ट्रफ लाइन उत्तर पूर्व मध्य प्रदेश झारखंड और उत्तर ओडिशा दे एतिश उपर वायुमंडल घूर्णिबल पश्चिम केन्द्र और संलग्न उत्तर पश्चिम बंगोपसागर उपर उत्तर उपकूल आंध्र प्रदेश और दक्षिण ओडिशा उपकूल में अवस्थित। यार प्रभाव राज्य में भारी वर्षा होबार संभावना बनाऊँगी। आज मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ नवरंगपुर कलाहांडी रायगड़ा गजपति कंधमाल झारसुगुड़ा संबलपुर और देवगढ़ जिले में गोटे रु दुईटी स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा संभावना रही। एतिश अवशिष्ट ओडिशा रे मध्य बड़ परिमाण वर्षा हेब। पानीपाग केन्द्र सूचना मुताबक 25 तारिख वर्षार परिमाण सामान्य बढ़ी पारे। केन्दुझर मयूरभंज और बालेश्वर जिलार किछि स्थान में 25 तारिख दिन प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना को नहीं ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि। एतिश अवशिष्ट ओडिशा पई येलो वार्निंग जारी होइछि। 24 तारिख दिन मध्य केन्दुझर मयूरभंज ढेंकानाल और जाजपुर जिला पई ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि। एभली भाबे राज्य में 28 तारिख जाए वर्षा जारी रहिबो। 25 और 24 तारिख में ओडिशा रे उपकूल तथा यार संलग्न अंचल 35 रु 45 किमी 55 किमी बेगर पवन बहवा सह झड़ वर्षा होबार संभावना रही। एतिश समुद्र अशांत होबार संभावना रही खबर मिलछि।